जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट वकास सईद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जी हम मौजूद हैं इस टाइम उस्ताद मियां मंजूर की छत पर, और माशा से अभी मैंने आपको उनको थोड़ा से अभी कबूतरों का शौक करवाया है, बाकी इंशाल्लाह वो अपने हाथों से अपने बाकी कबूतरों का शौक करवाएंगे। माशा से बहुत ही अपना सीनियर नाम है लाहौर का, और एक काफ़ी अपना तजुर्बा रखते हैं कबूतरबाजी के हवाले से, और ज़्यादा देर नहीं कराएंगे आपको। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी अपना राना राशिद अली भाई, क्या हाल है आपका? ठीक है जी, आ जाए उस्ताद जी, आप इधर आ जाए, फिर इधर चेयर पे आ जाए आप। जी उस्ताद काम, कैसे हैं आप? ठीक है। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप अल्लाह का शुक्र, दुआएं आपकी। अच्छा उस्ताद जी, आपसे बात शुरू करूंगा मैं शौक के हवाले से। पहले माशाल्लाह से आप एक सीनियर उस्ताद भी हैं, माशाल्लाह से आपको कितनी देर हो गई है इस शौक से मुंसलिक हुए हुए? 35 साल हो गए। नहीं 35 साल हो गए थानू इस चीज़ तो, शुरू तो इतने शौक करते पे जे। हाँ जी, पहले मैं बचपन ही रखा था, फिर मैं इंग्लैंड चला गया जी। इंग्लैंड तो आया था मैं रखा, ठीक इंग्लैंड जी। तो अपना किस पार्टी ना ताल्लुक है? मेरा महर असगर पार्टी, महर असगर पार्टी ना ताल्लुक है। सही, ठीक हो गया। तो अपना लाइफ दे विच तुसी मसलन किन्ना का उताओ, किन्ना का चलाओ ए देखे आज? देखो जी बड़ा लाओ चुराओ देखा, बड़ा रूल भी देखा अपने। जी जी, हुन गल ही खत्म हो गई। जी जी, हुन असि खेड़े नहीं है। हां, क्यों खेड़े चो ही बंदा होंदा जे खेड़े। बिल्कुल बिल्कुल, नहीं उस तो, एक की वजह बनी कि तुसी मसा के मसा तुसी शौक नहीं करते? एक तो मेरी तबीयत हुन जा नहीं दे। सही, ठीक हो गया। एक ते अपना सादा जी, ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਬਾਈਪਾਸ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਾਈਪਾਸ ਜੀ, ਤੇ ਉਹ ਬਾਈਪਾਸ ਤੇ ਚਲੋ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸ਼ੌਕ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਜੇ, ਤੇ ਬਾਈਪਾਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ, ਮਸਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਛੱਤ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗੇ ਪੌੜੀਆਂ ਤੋਂ ਜੀ, ਤੇ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਕੱਟ ਆਫ ਹੋ ਗਏ ਜੇ? ਨਹੀਂ ਇਹ ਹੁਣ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਛਾ, ਪੱਕਾ ਸ਼ੌਕ ਮਸਲ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇ ਜੇ? ਜੀ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਕਬੂਤਰ ਪਏ ਆ शुरू च लैके आए सी, फिर उस तो बाद तुसी फिर अपनी ब्रीडिंग आप ही की थी मसलन? आप तो ये बताए। अच्छा माशाल्लाह जी, ठीक हो गया। दो जोले लेंदे सी, वो मौजूद ने ये भी? ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਹੀ ਉਹ ਤਾਂ 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਛਾ 30 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਗੋ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰੀਡਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬੱਚੇ ਚਲਾ ਰਹੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ? ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਚਲੇ ਆਪਣਾ ਬਾਈ ਲਾ ਕੇ ਦਿਖਾਏ ਜਿਹੜਾ ਕਬੂਤਰ। अच्छा देखो,
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਕੁੰਡਾ ਦਿਖਾਇਓ ਜੀ ਦੀ ਦੂਮ ਮਾਦੀ ਅੰਡਿਆਂ ਦੇ ਆਈ ਹੈ ਮਾਇਆ ਕੋਲ ਅੱਛਾ ਅੰਡਿਆਂ ਦੇ ਆਈ ਸਹੀ ਸਹੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪੰਜੇ ਵੀ ਦਿਖਾਇਓ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਕੁੰਡਾ ਜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਿਸਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਪੰਜੇ ਅੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਰਿਹਾ ਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਚੰਗੇ ਨੇ ਚੰਗੇ ਤੇ ਹੈ ਨੇ ਮਸਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦਾ ਕੀ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਚੈਂਪੀਅਨ ਵੀ ਹੋਏ ਸੀ ਜਿਹਨਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦਿੱਤੀ ਜੇ ਮੈਂ ਜੀ ਜੀ ਔਰ ਇਹ 182 ਛੱਤਾਂ ਦਾ 182 ਛੱਤਾਂ ਸੀ ਇਲਾਕੇ ਦੀਆਂ ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮੈਂ ਕਿ ਪੂਰੇ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਉੱਡਿਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਪੂਰੇ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਉੱਡਿਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਸਹੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਏ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਬੜੀ ਬੜੇ ਨਾਮਰ ਛੱਤਾਂ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਠੀਕ ਮੈਂ ਟੌਪ ਹੋਇਆ ਸਹੀ ਸਾਜੀ ਕੁੰਨਾ ਦਿਖਾਇਓ ਜਿਹਦਾ ਜਿੱਧਰੋਂ ਜਿੱਧਰੋਂ ਫੜੋ ਨਾ ਉਧਰ ਸੁੱਟਣਾ ਜੀ ਮਲਕ ਜੀ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਕਬੂਤਰ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਫੇਵਰੇਟ ਕਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ ਮੇਰਾ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਫੇਵਰੇਟ ਹੈ ਕੀ ਕਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਗੋਲਡਨ ਹੈ ਜੀ ਗੋਲਡਨ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਅੱਖ ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਮਸਾ ਹਾਂ ਨਾਸਰ ਬਈ ਇਸਕਾ ਸ਼ੌਕ ਜੋ ਸਾ ਧੂਪ ਮੇ ਕਰਵਾਏਗਾ ਇਸਕੀ ਆਂਖ ਕਾ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਨਾ ਧੂਪ ਮੇ ਜ਼ਾ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਧੂਪ ਮੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਕੋ ਜੋ ਸਾ ਇਸਕੀ ਆਂਖ ਕਾ ਜੋ ਸਹੀ ਵਿਊ ਹੈ ਵੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਸਕੇ ਇਸਕਾ ਕੁੰਡਾ ਵੀ ਦਿਖਾਏ ਇਧਰ ਇਹ ਕਮਰੇ ਮੇ ਰਹਿ ਕੇ ਨਾ ਹਾਂ ਤੋ ਉਹਦਾ ਥੋੜੇ ਸੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜੀ ਵਕਾਰ ਬਾਈ ਜੀ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਕਾਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਅੰਦਰ ਵੀ ਦਿਖਾਤਾ ਹੂੰ ਇਨਕੇ ਬਾਕੀ ਅੱਛੇ ਬੜੇ ਕਾਫੀ ਮਸਲ ਅਭੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜੋ ਸੈਟਅਪ ਥਾ ਵੋ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆ ਹੋਵੇ ਆਪਣਾ ਜਹਾਂ ਸੇ ਯੇ ਆਪਣਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰਦੇ ਥੇ ਉੱਪਰ ਛੱਤ ਸੇ ਵੋ ਇਹਨਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣਾ ਵੈਂਡਅਪ ਕਰ ਦਿਆ ਹੋਵੇ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਭੀ ਇਸਨੂੰ ਸੰਭਾਲਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਸਾ ਆਪਣਾ ਸੈਟਅਪ ਬਣਾਇਆ ਹੋਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਤੇ ਕਿ ਯਾਰ ਵੋ ਉਨਸੇ
दाना नहीं डाला जाता, बार बार छत पे नहीं आया जाता, तो अल्लाह पाक इनको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। इसलिए जौनसा जी है अपने कबूतर जौन से वो सेल आउट कर रहे हैं जी। आमिर नहीं भाई, वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र मैं ठीक हूँ, आप सुनाए कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? आप ही आज शौक करवा आ रहे हैं, आप शौक करवाएगा। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये वो पल्ली साइड जो सी ना वो कोने वाली, वहां पे इनका सेटअप था जहां से इन्होंने खत्म करके अब यहाँ पे जो उनसे अपने झोले लगा दिए हुए हैं, कबूतर रख लिए हुए हैं। और बाकी ये आपको एक शौक करवा रहे हैं, माते बड़े प्यारे भाई हैं नासिर भाई, जबरदस्त जी माशाल्लाह। इसका जरा पर दिखाएं जरा इसके, कमाल है। अच्छा अगर कोई रिजल्ट में कोई मसला आ रहा हो तो आपने काइंडली जो सा वो बता देना है हमें। यार ये मुझे नहीं बहरहाल पता दानिश भाई के क्या पर इन्होंने सेल करना है एक बार, तो ऊपर वो अपना मैंने नंबर दिया हुआ है इनका, तो आप उनके नंबर पे रब्ता करके जो उनसे जी वो आप पूछ सकते हैं इनसे कि कितने का इन्होंने सेल करना है कितने का नहीं। खालिद महमूद भाई जी वालेकुम अस्सलाम, सर कैसे हैं आप, ठीक हैं? जबरदस्त। मंजूर साहब ने एक उम्र गुजारी है इस फील्ड में, 35 साल इस फील्ड में अपने दिए हैं। अब जौनसा जी थोड़ी सी अपना सेहत के हवाले से उनको देख के उन्होंने ये जौनसा जी अपना फैसला किया कि जी वो कबूतरों से वाइंड अप कर रहे हैं, यानी तो आपको पता है कबूतर तो अपनी जान होते हैं, तो उनको छोड़ना उनसे अलहदगी इख्तियार करना बड़ा मुश्किल होता है। ये मियाँ साहब के इलाके हैं, मियाँ नजीर साहब के? नहीं नहीं, अच्छा मियाँ मंजूर साहब के अपने मसल लाखे ने तैयार किए हुए। जबरदस्त जी माशाल्लाह। ये देखें ये इनका पड़ा, ये इसकी दो, ये जेड चैंपियन इधर ही था ना इसी ना। जी मेरा साथ देने के लिए मेरे भाई आए हुए हैं, इनको मैंने फ़ोन किया था अपना नासिर भाई, और ये बड़े ही प्यारे और मोहब्बत वाले इंसान हैं, मेरे भाई हैं, मेरे बड़के हैं, मेरे भाइयों से बड़के हैं मेरे साथ, और माशाल्लाह से ये अपना मेरे साथ आज टाइम स्पेंड करने के लिए शौक करने के लिए मेरे साथ आए हैं। बाकी अल्लाह पाक ख्याल करे। और अच्छा अपना नासिर भाई कभी इनके साथ अपना शो किया हो बताओ। हाँ मियाँ साहब के साथ 10-12 साल से कभी इनकी तरफ से कोई गिफ्ट वगैरह लेके गए हो आप, कभी उड़ाया हो? गिफ्ट मियाँ साहब ने दिए मेरे पास हैं। हाँ तो अच्छा है उनका, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे उस्ताद के बूतन में जो उन्होंने दिए हैं। अच्छा श्री साहब ने जी जी उनके भी इंशाल्लाह अब दिए थे उन्होंने मुझे जी जी उनके बच्चे बच्चे उनकी तो क्या ही बात है ना फिर बाबू जी की। अच्छा जी दिखाएं जरा इसका, हाँ बड़ा जग दिखाएंगे आप थोड़ा जब पुआ जी इत। ਵਾਹੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਐਨ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਨਾ ਪਰ ਨੂੰ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ 182 ਛੱਤਾਂ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਜਿਹੜੀ ਚੈਂਪੀਅਨ ਹੋਈ ਸੀ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਚੈਂਪੀਅਨ ਹੋਈ। ਅੱਛਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬੜਾ ਅਕਦਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਵਾਇਆ ਜਦੋਂ।
जी वकार भाई अल्लाह का शुक्र अपना मैं ठीक ठाक हूँ, फिट हूँ, आपके सामने हूँ। आप सुनाए कैसे हैं? ठीक ठाक है। कोट लादा किशन में कैसा मौसम है, कैसी तैयारियां चल रही हैं आपकी? फिर अच्छा, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर भी करें और लाइक भी करें, ताकि जो ये हमारे अपने नामर साद है जी, इनकी ये जो चीज़ जो अपना सेल करना चाह रहे हैं, ताकि वो दूसरे लोग जो उनसे हैं वो देख के अगर लेना चाहें तो वो आसानी से इनके साथ आता कर सकें। बहुत ही मज़ा प्यारा भाई राजा जानजेब चीचा वी से। राजा जानजेब भाई क्या हाल है आपके? ठीक हैं? आपके शायद मेरे से गिले शिकवे भी होंगे कुछ, और उस चीज़ की मैं माजरा चाहूँगा, थोड़ा सा काम में बिजी थे जिस वजह से आपके साथ आता नहीं हो सका। और आप सुनाए सब ठीक ठाक है? जबरदस्त यार। ये जी मियाँ साहब के ना टार्जन मशहूर हैं जी। टार्जन? हाँ जी टार्जन। इनके बड़ों ने ना यहाँ पे मोटरसाइकिल विनर की थी। अच्छा, मियाँ साहब के पुत्र। जबरदस्त। अच्छा ये एजेड है कि इसकी वैसे ही पलक जो उसी इस तरह की? एजेड है। एजेड है ना? हाँ जी सही। ये कमरे में रह रहा है कि ना इनके पाड़ पोड़ ये नान जाहिर बात है मलाई है इनको ना अंदर ना, वो मियां साहब बस दाना डालते हैं तो चले जाते हैं मार्केट, अपने घर के ऊपर ही छत है इनकी। बिल्कुल, तो कोई बाहर का बंदा भी नहीं ना ऊपर आ सकता। हाँ जाहिर बात है फैमिली का भी, फैमिली इशू है ना। बिल्कुल, बाहर का कोई बंदा नहीं ऊपर आता। जबरदस्त। अपना राना राशिद भाई, मैंने इनसे अपना पूछा था, वो कहते हैं यार जैसे ही वो कोई कॉल वगैरह करेगा जिस तरह कोई मसलन के कोई अपना कबूतर का पूछेगा कौन सी नस्ल का, या मसलन टैडी है या गोल्डन है या अपना वो लाखे है, कहता उन इन साहब से जो उनसे फिर उनसे आपसे वो बात करेंगे, तो बाकी मैं फिर भी एक दफ़ा उनसे पूछ लूँगा, देखते हैं वो क्या कहते हैं। जी मियाँ साहब, आप जरा अपना कुछ और जो उनसे आपके पसंदीदा कबूतर है उनकी तरफ इशारा करें या आप दिखा दें तो ज्यादा बेहतर है अंदर ना। चपला वो सामने जो खुडे चे? अच्छा ऐ जला ओ थले दूजे ऐ जगह पे ते थले आया जला। जी ये इनका फेवरेट कबूतर है जी मियां साहब का, ये चेक करें। और बाकी ये बच्चे वगैरह भी निकले हुए हैं माशाल्लाह से, और वो ये इलाका चेक करें जी आप, माशाल्लाह जी जबरदस्त। ये मैं आपको सारे कबूतरों का शौक करवा रहा हूँ, आपको जो पसंद आए आप मियाँ साहब से जो उनसे रब्ता कर सकते हैं, ये आपके सामने ही है, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे क्योंकि वो थकावट उनको हो जाती है, वो ज़्यादा देर बैठ नहीं सकते क्योंकि वो जब से सीढ़ियों से गिरे हैं तो इस वजह से उन्होंने अपना ये कबूतरों से कट ऑफ कर लिया, और अपनी सेहत को मद्देनजर रखते हुए बाकी माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारे और अच्छे कबूतर जो उनसे जी मियाँ साहब के पास है, बाकी आपके सामने है सब कुछ, आप खुद भी देख सकते हैं, मैं दूसरे केज में भी चल के आपको दिखाता हूँ।
गोल्डन लाखे टैडी बहुत ही खूबसूरत जानवर इनके पास मौजूद है। ये अंडों पे बैठे हुए हैं सारे अंडे वाला काफी जोड़ों ने अंडे दिए हुए हैं। ये बच्चे भी हैं और अगर कोई सारे कबूतर लेना चाहे तब भी इनसे रब्ता कर सकता है। और अगर मियाँ जी कोई मसलन कोई कहे कोई भी दो चाहिए ने तीन चाहिए ने तो फिर भी तुम मसलन दोगे घट तो घट दस कबूतर मसलन एक बंदा अगर लेना चाहे तो ले सकता है ठीक हो गया नहीं तो पूरा सैट है भी मसलन कहते देंगे ठीक जी। नासिर भाई शौक को जाए फिर इसका फिर इसके बाद वाइंड अप करते हैं। माशाल्लाह जी जबरदस्त ठीक है चले जी अपना इजाजत दीजिएगा दुआओं में याद रखिएगा इंशाल्लाह दोबारा किसी नई छत पे नए उस्ताद के साथ दोबारा मुलाकात होगी दुआओं में याद रखिएगा जी अल्लाह हाफिज़।